तो एगेल मार्मालॉस, इसके इंडिकेटिव सिम्टम होते हैं कि पेशेंट को शाम के 4 बजे से रात के 8 बजे तक सारे सिम्टम जैसे एसिडिटी, रिगर्जिटेशन, ये सब बहुत ज्यादा परेशान करते हैं। और सोते समय लगभग 8 के बाद 9-10 बजे तक सारे सिम्टम थोड़ा कम हो जाते हैं, आराम मिल जाता है पेशेंट को। लेकिन 4 to 8 बहुत ज्यादा सीवियर रहते हैं सिम्टम। इसके साथ अगर वर्टेक्स रीजन पे हीट प्रेजेंट हो, 4 to 8 एग्रावेशन हो और पेशेंट को स्वेलिंग हो, पूरी बॉडी में एडिमा हो, स्वेलिंग रहती हो, तो एगेल मार्मालॉस एक अच्छी चॉइस ऑफ ड्रग हो सकती है।